बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मैं हूं तारक चौधरी और मेरे साथ हैं शाहद साहब और आप हमारा ये प्रोग्राम देख रहे हैं अज़ीज़ कैटल फार्म से। आप मेरे पीछे देख सकते हैं माशाल्लाह। तो आज तारीख़ है 5 अगस्त 2020, ऐसे ही है, बिल्कुल बुध वाला दिन है और मंडी से आज आए हैं। टेम्परेचर आज 45 सेंटीग्रेड पे था हमारे पास। ये मुझे पूरी ज़िंदगी याद रहेगा आज वाला तो। और आज हम लिस्ट शेयर करेंगे जिन दोस्तों ने हमारे साथ तावन भी किया है, इन्वेस्टमेंट की है, पैसा लेके आए हैं, जानवर उनके आए हैं ऑनलाइन जैसे भी, तो सबके नाम भी लेंगे और सबके जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे ताकि पता चल जाए आपको। हमारी कैपेसिटी थी 70 तक की और ये 90 तक हो गया काम। तो सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सारे दोस्तों का जो इतना एतमाद है। और उसके बाद जो भी दोस्त जिनके पास हमारे अकाउंट नंबर जा चुके हैं या जो भी उनके प्रोसेस पेंडिंग पड़े हैं वो हमें पेमेंटें बिल्कुल ना भेजें। ये 200% हमें पेमेंट अब ना भेजें। हमारे पास सब्ज़ चारे का आगे मसला है और हमें और कोई प्रॉब्लम नहीं है फ़िलहाल। तो इसके अलावा एक और प्रोजेक्ट हम अपना नया लॉन्च करेंगे, उसके लिए हम वीडियो बनाएंगे कोई 2-4 दिन ठहर के, उसके बारे में पूरी डिटेल से बताएंगे। फिर उसमें हम नए मेंबर्स को लेंगे। फ़िलहाल ये बछड़े का जो है कुर्बानी वाला हम तैयार कर रहे हैं, सस्ता बछड़ा, ये फ़िलहाल हम क्लोज़ करें। तो मैं नाम सबसे पहले लेता हूँ दिलेर नियाज़ी फ्रॉम कराची। इनका एक बछड़ा है दिलेर नियाज़ी साहब का। और अमर शेख यूबीएल बैंक में होते हैं कराची में, 3 बछड़े इनके हैं। इजहार भाई कराची से एक बछड़ा इनका है। अहमद रज़ा मुल्तान से हैं, एक बछड़ा इनका है। डॉक्टर मुजतबा शिकागो में होते हैं और पाकिस्तान से कराची से बिलोंग करते हैं, एक बछड़ा इनका है। राना खावर कराची से एक बछड़ा। रजवान मुल्तान एक बछड़ा। सफ़ीर भाई दुबई से हैं, पाकिस्तान से पता नहीं किधर से हैं, दुबई में होते हैं, एबटाबाद से हैं, ये एक बछड़ा इनका है। और शाहद कमाल कराची से 2 बछड़े इनके हैं। शहजाद महमूद बहावलपुर 2 बछड़े इनके हैं, आर्मी में होते हैं ये। सदीक अकबर दुबई, ये भी दुबई में बैठे हुए हैं, 2 बछड़े इनके हैं। शहजाद अहमद कराची 2 बछड़े इनके हैं। तारक सईद लाहौर से 3 बछड़ियाँ हैं इनकी फ़ीमेल्स। अब्दुल खालिक पेशावर 2 बछड़े इनके हैं। अब्दुल रहमान जर्मन 7 बछड़े हैं इनके। फ़र्क भाई कराची से 6 बछड़े हैं इनके। और नुमान गुज्जर, इनकी अभी हमारे साथ सिर्फ बात हुई है, डील हुई है, 10 बछड़े हैं इनके। इनका कराची में अपना भी फॉर्म है काफ़ी बड़ा। तो 2 जानवर आज आए हैं, एक सुई हुई गाय आई है और एक बछड़ा आया है। मैं नाम नहीं जानता उनका, बहरहाल वो उन्होंने भेज दिए हैं, आ गए हमारे पास, ऑनलाइन ख़रीदे थे उन्होंने। 3 जानवर और पेंडिंग है, उनका भी मैं नाम नहीं जानता, वो भी आएंगे। जवेद कराची से है एक। रहीमजाद गिल हंगू से एक इनका है। मोहम्मद नईम न्यूयॉर्क पाकिस्तान से यटक से बिलोंग करते हैं, एक फ़ीमेल इनकी है। अंसर भाई जर्मनी से 4 बछड़े इनके। और खालिद भाई जर्मनी से 4 बछड़े इनके। अब्दुल जब्बार जहलम, ये पाकिस्तान से बाहर भी हैं, किसी मुल्क में हैं, लेकिन इनका बिलोंग जो जेलम से करते हैं, 2 बछड़े इनके भी हैं। फ़हद बिन मुबीन एक बछड़ा इनका है। लियाकत भाई मस्कत में होते हैं, एक बछड़ा इनका है। काशफ अनवर कराची एक बछड़ा इनका है। मोहम्मद आसम कराची 2 बछड़े इनके हैं। मोहम्मद वहीद वाल्द शेर अहमद आज़ाद कश्मीर 2 बछड़े। मोहम्मद नईम आज़ाद कश्मीर 2 बछड़े इनके हैं। महताब सदीक कराची से एक बछड़ा इनका है। मोहम्मद आसफ़ इस्लामाबाद 2 बछड़े इनके हैं। नुमान सदीक सऊदी अरब और पाकिस्तान से मेरा ख्याल ये सियालकोट से हैं, 2 बछड़े इनके हैं। मोहम्मद सहेल हमीद कराची एक बछड़ा इनका है। मोहम्मद नईम भाई सांगड़ सिंध मस्कत में होते हैं, 6 जानवर इनके हैं, 4 इनके मेरा ख्याल आ गए हैं। और मोहम्मद आमर रावलपिंडी से 2 बछड़े इनके हैं। एक आपने मुझे लास्ट में बताया था मेरे पास मोहम्मद अहमद गिल हैं, मोहम्मद अहमद गिल हरिपुर हज़ारा से अभी पैसे उनके आए हैं। अभी 2-3 ट्रांजेक्शन ऐसी भी हैं जो पैसे आ चुके हैं लेकिन उन्होंने किसी ने बताया नहीं है। हाँ बिल्कुल, तकरीबन कोई 3-4 लाख के करीब ऐसे भी हैं हमारे पास जो अभी पड़े हैं बेनामी, वो कोई उसका कोई मालिक ही नहीं बन रहा, बता ही नहीं रहा। कल भी हमने वीडियो में कहा था कि प्लीज़ हमें कम से कम हमें मैसेज करके बता दें कि भाई मेरा नाम ये है, यहाँ से तल्लक है, ये मेरा नंबर है और ये इतने पैसे आए हैं और मेरे इतने जानवर हैं, ताकि हमारे रिकॉर्ड में तो आ जाए ना। तो ये लिस्ट थी। मैं इन सारे दोस्तों का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, इतना बड़ा एतमाद किया है आपने और इंशाल्लाह आपके एतमाद के ऊपर पूरा उतरेंगे। सस्ता बछड़ा जो हमारा नारा है कि सस्ता बछड़ा आपको तैयार करके देंगे इंशाल्लाह।
तो ये लिस्ट है, ये तकरीबन 88 दोस्त बनते हैं हमारे, 88। ठीक है, बाकी जो अभी 3-4 लाख पेंडिंग पड़े हैं वो उनका को पता ही नहीं है अभी किधर से आए, क्या हुआ है। तो उनके भी ज़ाहिर बात है कुछ तो होंगे, वो भी कभी करेंगे मैसेज फ्री हुए तो। आज भी अगर सुन रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ क्लियर कर दें। और नया साथ में मैसेज ये ज़रूर है सब भाइयों के लिए कि पैसे काइंडली ना भेजें। हमारी लिमिट जो है ना वो पहले ऑलरेडी ऊपर चले गए हम लोग, काफ़ी ज़्यादा यानी कि हमारा हो चुका है। तो काइंडली इस चीज़ से थोड़ा अवॉइड करें। पहले एक बार टच ज़रूर करें पैसे भेजने से पहले, ऐसे पैसे ना लगवाएं, परेशानी होगी बाद में हमें भी। जितने भी दोस्त हैं बेशक हम उन्हें अकाउंट नंबर अपना भेज चुके हैं। कई ऐसे बड़े दोस्त हैं जो ले चुके हैं, अभी उनकी मतलब अपनी मसरूफियत की वजह से कि कल आज शाम को सुबह को लगवाएंगे पैसे। उनसे रिक्वेस्ट है अगर आपने हमारी वीडियो देखी है तो हमें पेमेंट बिल्कुल ना लगाएं। वसीम भाई भी कराची से 10 बच्चों का उन्होंने हमें कहा था, कल भी फ़ोन आया था। तो वसीम भाई आपसे स्पेशल रिक्वेस्ट है कि हम्बल रिक्वेस्ट कि हमारे पास सब जगह नहीं है, आपका फार्म है माशाल्लाह लियाकतपुर में, वो हमारा ही है। तो फिलहाल इस साल नहीं, अगले प्लान में अगले प्लान भाई को जो नया प्लान हम लॉन्च करेंगे इंशाल्लाह कुछ दिन तक, जिसकी अभी हम कर रहे हैं सेटिंग वेटिंग कर रहे हैं, कैलकुलेशन कर रहे हैं, उसमें इंशाल्लाह वसीम भाई भी हो गए और जो भाई अभी रह गए वो भी अच्छा प्रोजेक्ट है। और इंशाल्लाह 1 साल के अंदर अंदर उसका भी बैकअप मिलेगा। ये नहीं हमारा कोई लॉन्ग टर्म प्लान नहीं है कि 3-4 साल तक हम रगड़े लोगों को, ऐसा कोई सीन नहीं है। इंशाल्लाह जो भी प्रोजेक्ट लॉन्च करेंगे 1 साल 14 माह के अंदर अंदर बैकअप होगा लोगों को, इंशाल्लाह उनका प्रॉफिट जो भी होगा उनके हाथ में होगा इंशाल्लाह। बाकी अशरफ भाई हैं वो टेक्सास अमेरिका से हैं मेरा ख्याल है, तो या शायद न्यू जर्सी से हैं, मुझे उनका कंफर्म लेकिन है अमेरिका में ही। तो उनके भी 10 जानवर थे, वो भी अभी रखवा दिए। उनको कल मैंने रिक्वेस्ट की थी कि हम नया एक प्रोग्राम अपना लॉन्च करेंगे, बड़ी जल्दी करेंगे, इधर से फ्री हो जाएं। आज मंडी गए थे, मंडी के तो कोई हालात ही नहीं थे, एक जानवर भी नहीं हम ख़रीद सके। जो बछड़ा हमें पहले 60,000 का मिलता था आज 85-95 हज़ार तक गया खड़ा था। मैंने एक वीडियो शूट की है, आज रात को 9 बजे मैं वो वीडियो अपनी लॉन्च करूँगा। और ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये इंशाल्लाह रात को 8 बजे आप देखेंगे। दोस्तों अपना बहुत सारा ख्याल रखना, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर किया करें, अच्छी लगे तो लाइक करें और अपनी राय देने के लिए कमेंट सेक्शन का इस्तेमाल करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखना, फिर मिलेंगे आपको एक नई वीडियो में।